भाई क्या आपने कभी नोटिस किया कि जब बिजली चमकती है तो उसका साउंड 2 से 3 सेकंड बाद क्यों आता है? मतलब बिजली बोलती है कि पहले दिखूंगी फिर बोलूंगी। तो देखो असल में ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लाइट की स्पीड 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड होती है और वही साउंड की स्पीड सिर्फ 343 मीटर पर सेकंड होती है। इतनी धीमी कि लगता है साउंड रास्ते में समोसा खा रहा हो। मतलब ये कि अगर बिजली का साउंड आपको 3 सेकंड बाद सुना है तो आप समझ लेना कि वो बिजली आपसे 1 किलोमीटर दूर गिरी है। और ऐसे ही अमेजिंग टिप्स के लिए सब्सक्राइब जरूर से कर लेना।